जय श्री राम भाई। हम लोग हरिद्वार से वापस अपने घर जा रहे हैं भाई, फरीदाबाद। कुछ काम आए थे तो ये देखो पीछे सो रहा है बेंचो, बेड बिछा रखा भाई पीछे गाड़ी वाला। खाना खाने के लिए रेस्टोरेंट में रुके भाई, जैन सिकंजी रेस्टोरेंट, बहुत सारे थे तो मन हो लिया, ऑर्डर वगैरह दे के अपना खाना वाना खा के भाई वापस घर पहुँच लिए। नो कहूँगे।